Hello students, this is chapter 2 of Flamingo, class 12th. Yesterday we read how Mukesh showed her his desire to be a motor mechanic and he wanted to drive a car, but he was engaged in the family of bangle makers who were just supposed to make bangles and just that's it. Unke paas aur koi kaam nahi tha karne ke liye. Bahut time se unki jo families hain, unke jo ancestors हैं सभी बैंगल मेकिंग में ही लगे होते हैं. उनकी जो ग्रैंड मदर हैं, शी एक्सक्लेम दैट इट इज़ देयर कर्मा, ये उनका कर्मा है. दे के नॉट डू एनी थिंग अदर देन बैंगल मेकिंग. फिरोजाबाद के जो बच्चे हैं वो अपने पेरेंट्स से अभी स्ट्रीट्स में बैठ के ग्लासेस को वेल्ड करना सीख रहे हैं, सर्कल्स में मोल्ड कर रहे हैं उनको. एंड देयर आइज़ आर मोर एडजस्टेड टू डार्क देन टू लाइट, उनकी आइज़ डार्क से ज़्यादा एडजस्टेड हैं और लाइट में कम. So it's because of this only they lose their eyesight in a very early age. Even jo Mukesh ke grandfather the, he also lost his eyesight when he was young. So let's see what's there in the chapter. So till here we read that the girl was making bangles, but she was not aware of the authenticity or speciousness of the bangles which she was making, and she was also wearing those bangles. That these bangles are used to describe or to denote suhag in an Indian wedding. So she still has bangles on her wrist, but no light in her eyes. Here is about the woman who was sitting beside old woman who was sitting beside the young girl, that she still has bangles on her wrist but no light in her eyes. Abhi unke haathon mein bangles to hain old lady ke, magar unki aankhon mein koi chamak nahi hai. Ek waqt sher khana bhi nahi khaya, she says in a voice drained of joy. एक बहुत ही नाखुश आवाज़ के साथ वो कहती हैं, एक वक्त शेर खाना भी नहीं खाया. She has not enjoyed even one full meal in her entire lifetime. That's what she has reaped. उन्होंने, वो जो लेडी बैठी हुई है ओल्ड लेडी, वो कहती हैं कि एक वक्त शेर खाना भी नहीं खाया. दिस मीन्स उन्होंने अपनी इंटायर लाइफ में अभी तक एक टाइम का खाना भी अच्छे से नहीं खाया. Her husband, an old man with a flowing beard, says, I know nothing except bangles. All I have done is make a house for the family to live in. Unke jo husband hain, wo kehte hain ki mujhe bangles ke alawa nahi aata kuch bhi. Sirf maine apni family ke liye ek ghar banaya hai rehne ke liye apni puri lifetime mein. That's it. Hearing him, one wonders if he has achieved what many have failed in their lifetime. He has a roof over his head. ये सुन के एक अच्छा, एक खुशी होती है कि उन्होंने एटलीस्ट वो अचीव कर लिया अपनी लाइफ में जो बाकी कई लोग नहीं कर पाए. दैट इज़ दे एटलीस्ट हैव अ रूफ ऑन हिज हेड फॉर हिज फैमिली. द क्राई ऑफ नॉट हैविंग मनी टू डू एनी थिंग एक्सेप्ट कैरी ऑन द बिजनेस ऑफ मेकिंग बैंगल्स नॉट इवन एनफ to eat rings in every home. The young men echo the lament of their elders. Little has moved with time, it seems, in Firozabad. कि अभी तक बहुत ही कम changes आए हैं फिरोज़ाबाद में. कई सालों से, centuries से ये जो process है bangle making का by the families living in फिरोज़ाबाद ही चलता आ रहा है. इसमें कोई भी changes नहीं आए हैं. Years of mind-numbing toil have killed the all initiative and the ability to dream. ये जो mind-numbing here means जो हमारे दिमाग को सुन कर देता है, हम इसके आगे कुछ सोच भी नहीं पाते. तो ये जो procedure चलता आ रहा है, ये जो custom चलता आ रहा है फिरोज़ाबाद में, इसकी वजह से वहाँ के लोगों ने ना कुछ सोचा, कुछ initiative लिया और ना ही इसके अलावा कोई dream देखा. They only accepted the fact that they are meant to be the bangle makers only. Why not organize yourselves into a cooperative? I asked a group of young men who have fallen into the vicious circle of middlemen who trapped their fathers and forefathers.
अब यहाँ पे एनिस जंग पूछ रही है कि आप लोग कुछ कॉपरेटिव, कुछ और काम, कुछ बिजनेस, कुछ एम्प्लॉयमेंट, कुछ जॉब क्यों नहीं करते हैं। ये उनसे पूछ रही है, उन यंग मैन से पूछ रही है जो मिडिल मैन के ट्रैप में फंस चुके हैं। इवन इफ वी गॉट गेट ऑर्गेनाइज, वी आर द वंस हु विल बी हॉल्ड अप बाय द पुलिस, बीटन एंड ड्रैग टू जेल फॉर डूइंग समथिंग इलीगल, दे से। वो कहते हैं कि अगर हमने कुछ अलग किया भी तो हमें पुलिस पकड़ के ले जाएगी और हमें बहुत मारेगी और हमें जेल में बंद कर देगी। देर इज़ नो लीडर अमंग दैम, नो वन हु कुड हेल्प दैम सी डिफरेंट थिंग्स। देयर फादर्स आर एज टायर्ड एज दे आर, दे टॉक एंडलेसली इन अ स्पायरल दैट मूव्स फ्रॉम पॉवर्टी टू अपैथी टू ग्रीड एंड टू इनजस्टिस। इनके पास एक्चुअली देर वॉज नो लीडर हु कुड टेल देम समथिंग डिफरेंट, हु कुड गाइड देम टू डू समथिंग इनिशिएटिव। इनके पास कोई लीडर नहीं है जो इन्हें कुछ अच्छे से गाइड कर सके कि ये बैंगल मेकिंग के अलावा भी बहुत कुछ कर सकते हैं। देर आर सो मैनी अपॉर्चुनिटीज, सो मैनी थिंग्स इन द मार्केट, इन द एम्प्लॉयमेंट फील्ड, जो हम एम्प्लॉय कर सकते हैं, अब हम यूज़ कर सकते हैं। तो कोई लीडर नहीं है इनके पास जो इनको ये समझा सके। और उनके जो फादर है वो भी अब बहुत थक चुके हैं, वो बिल्कुल ये चीज़ एक्सेप्ट कर चुके हैं कि हम इससे आगे निकल ही नहीं सकते। लिसनिंग टू देम आई सी टू डिस्टिंक्ट वर्ल्ड्स, वन ऑफ द फैमिली कॉट इन द वेब ऑफ पॉवर्टी, बर्डन्ड बाय द स्टिग्मा ऑफ कास्ट इन विच दे आर बॉर्न, एंड द अदर अ विशियस सर्कल ऑफ साहूकार, द मिडल मैन, द पुलिस मैन एंड द कीपर्स ऑफ लॉ, द ब्यूरोक्रेट्स एंड द पॉलिटिशियंस। ये सब कुछ सुन के जो एनिस जंग है उन्हें दो एरियाज नज़र आ रहे हैं, दो स्टेजेस नज़र आ रही है। एक में जहाँ पे जो बैंगल मेकर्स हैं वो एक पॉवर्टी के वेब में फंसे हुए हैं, वो उससे बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, और दूसरे में है एक विशियस सर्कल जिसमें कि साहूकार्स, मिडिल मैन, पुलिस मैन, लॉ अथॉरिटी, ब्यूरोक्रेट्स और पॉलिटिशियंस हैं, जो भी हायर अथॉरिटीज़ हैं, डिग्निटरीज हैं, वो वहाँ पे हैं। तो ये जो दो वर्ल्ड हैं, ये दोनों वर्ल्ड जब तक एक नहीं होंगे तब तक कुछ भी पॉजिटिव पॉसिबल नहीं है। टुगेदर दे हैव इम्पोज द बैगेज ऑन द चाइल्ड दैट वी कैन नॉट पुट डाउन। उन दोनों ने मिलकर ही बच्चों पे इतना भार डाल दिया है कि कोई उसको उतार नहीं सकता, हटा नहीं सकता। बिफोर ही इज़ अवेयर ही एक्सेप्ट इट एज नेचुरली एज इज फादर। बच्चा कुछ समझ पाए, कुछ देख पाए, कुछ सीख पाए, इससे पहले ही वो अपने फादर से, अपनी फैमिली से सब कुछ बैंगल्स के बारे में सुन के उस ट्रुथ को एक्सेप्ट कर लेता है दैट ही हैज़ टू कैरी ऑन दैट फैमिली ट्रेडिशन। टू डू एनीथिंग एल्स वुड मीन टू डेयर, कुछ भी अलग करना मतलब कुछ डेयरिंग करना। एंड डेयरिंग इज नॉट अ पार्ट ऑफ ग्रोइंग हिज ग्रोइंग अप। व्हेन आई सेंस अ फ्लैश ऑफ इट इन मुकेश आई एम चीयर्ड, आई वॉन्ट टू बी अ मोटर मैकेनिक, ही रिपीट्स। अब जब मुकेश ने ये कहा आई वॉन्ट टू बी अ मोटर मैकेनिक, रिपीटेडली ये कहा, देन द ऑथर वॉज वेरी हैप्पी टू लिसन दिस। ही विल गो टू द गैरेज एंड लर्न, बट द गैरेज इज अ लॉन्ग वे फ्रॉम हिज होम। आई विल वॉक, ही इंसिस्ट, डू यू ऑल्सो ड्रीम ऑफ फ्लाइंग अ प्लेन? ही इज सडनली साइलेंट, नो, ही सेज, स्टेयरिंग एट द ग्राउंड। उसे गैरेज जाके सीखना था जिससे कि वो मोटर मैकेनिक बन सके, और गैरेज उसके घर से बहुत दूर था, बट स्टिल ही वॉज सो मच डिटरमाइंड कि वो वहाँ जाएगा और सीखेगा। ही विल वॉक देयर एंड विल लर्न ऑल द थिंग्स। द नरेटर आस्क्ड मुकेश वेदर ही वॉन्टेड टू फ्लाई अ प्लेन और नॉट, ही डिनाइड। वाई? इन हिज स्मॉल मर्मर देयर इज एन एम्बैरेसमेंट दैट हैज नॉट येट टर्नड इन टू रिग्रेट। उसकी ये जो स्मॉल मर्मरिंग थी नो की, जो वो धीरे से नो बोला उसने, उसमें एक एम्बैरसमेंट है ना कि रिग्रेट, उसे पछतावा नहीं है इस चीज़ का। ही इज़ कंटेंट टू ड्रीम्स ऑफ कार्स दैट ही सीज हर्टलिंग डाउन द स्ट्रीट्स ऑफ हिज टाउन, फ्यू एयरप्लेन्स फ्लाई ओवर फिरोजाबाद। एक्चुअली उसने अपनी सिटी में, अपने टाउन में, फिरोजाबाद में कार्स बहुत देखी थी जिसका वो काम कर सके, बट अ वेरी फ्यू एरोप्लेन यूज टू फ्लाई ओवर द सिटी ऑफ फिरोजाबाद, मगर उसने एरोप्लेन्स नहीं देखे थे, दैट्स वाई ही वॉज डिटरमाइंड दैट ही वॉन्टेड टू बी अ मोटर मैकेनिक। सो द कंसेप्ट ऑफ दिस पार्ट, दिस चैप्टर ऑफ मुकेश इज दैट ही वॉज डिटरमाइंड कि उसे वो बैंगल मेकिंग का ट्रेडिशन फॉलो नहीं करना है। ही वॉन्टेड टू डू समथिंग अनयूजल एंड डिफरेंट फ्रॉम अदर्स।
तो हम जब अंदर से डिटरमाइंड होंगे, हमारा जो डिटर्मिनेशन डेडिकेशन होगा हमारे खुद के अंदर कि हमें ये करना है, देन नो थिंग नो पर्सन कैन स्टॉप अस फ्रॉम दैट. सो द बेसिक थिंग इज डिटर्मिनेशन एंड डेडिकेशन टू डू हार्ड वर्क टू गेट सक्सेस इन लाइफ. सो टुमारो वी विल गो थ्रू द क्वेश्चन आंसर्स ऑफ चैप्टर 2, लॉ स्प्रिंग. थैंक यू.